आपको क्लियर हो जाएगा। सो व्हाट इज सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव और इंसिडेंटल ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिटिंग डियर स्टूडेंट, सो दैट वी हैव डिस्कस्ड। टू पार्ट्स आर देयर इन दिस, वन इज डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन ऑफ एरर्स, दैट इज द फर्स्ट वन। सेकेंड वन इज डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन ऑफ फ्रॉड, है ना। देन we started studying what is auditor duty. Auditor is supposed to check carefully each and every transaction so that if there is any error or fraud that can be detected. हमने बाद में ये discuss किया, because if dear students, if auditor have to identify or detect error or fraud, what is needed from his side? First, he should know what kind of error or fraud can happen in a company, right? So that's why we started discussing about errors. What are errors? Those mistakes, yeah, which are done unintentionally. Call it as errors. इसको और एक इसका types हम discuss कर रहे थे, right? Errors का type. Basically, there are two types of errors. What are those? Error of principle and clerical error. Error of principle simple है. What is error of principle? That is whenever accountant or employee of the company fail to follow the accounting principles, we call it as error of principle. Please be careful here. मैंने बहुत सारे answers में ये देखा है, auditor fail to observe the accounting principle, ऐसे लिखते हैं. No, that is not. We are talking about the errors which are done by the accountant, employee of the company. Auditor क्या कर रहे हैं, आके check कर रहे हैं कि ये error हुआ है क्या, ठीक है. So error of principle is not observing accounting principles correctly, है ना. हमने बहुत सारे examples discuss किया, over valuation of assets or stocks or under valuation of stock, then depreciation ज्यादा लेना कम लेना या depreciation ना charge करना या expenditure revenue expenditure को capital बोल के लेना या capital को revenue बोल के लेना, all these are error of principle, right? And one important part of error of principle क्या है, ये error होता है but ये error trial balance में depict नहीं होता है. What do you mean by not depicted in the trial balance? Trial balance tally हो जाता है, ये error हुआ है, गड़बड़ हुआ है, mistake हुआ है, फिर भी trial balance tally हो जाता है. Dear students, everything why we are connecting it to trial balance, please understand. सारे चीजें trial balance पे क्यों connect कर रहे हैं आप, क्योंकि हमारा फाइनल अकाउंट्स किससे बनता है स्टूडेंट्स, ट्रायल बैलेंस, है ना. सो ट्रायल बैलेंस टैली होना बहुत इंपॉर्टेंट है, और ट्रायल बैलेंस में मिस्टेक्स है, आइडेंटिफाई हो या ना हो, उसका फाइनल इफेक्ट कहाँ पड़ता है, फाइनल अकाउंट्स में, क्योंकि ट्रायल बैलेंस देख के ही पी एंड एल अकाउंट बैलेंस शीट बनाता है कंपनी. सो हियर companies should be very careful, or the auditor should be very careful that while identifying these kinds of errors, क्योंकि ये error ऐसा है जो trial balance में दिखेगा नहीं, but ऐसा भी नहीं छोड़ देगा, क्योंकि final accounts पे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, tally हो जाता है, balance sheet भी tally हो जाएगा. It is not like that. You have done a mistake. उसका impact कहीं ना कहीं होगा ही, so उसको identify करना important. है ना. फॉर एग्जाम्पल टेक द इम्पैक्ट ऑफ चार्जिंग इनएडिक्वेट डेप्रिसिएशन. डेप्रिसिएशन कम चार्ज किया समझो कंपनी ने, व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ दैट, व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ दैट. इफ द कंपनी इज चार्जिंग लेस और इनएडिक्वेट डेप्रिसिएशन, व्हाट विल हैपन डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था याद है, ओवर वैल्यूएशन ऑफ एसेट हो जाएगा. होप ऑल ऑफ यू फॉलोइंग. इफ देर इज ओवर वैल्यूएशन ऑफ एसेट, we call it as, याद है मैंने आपको एक टर्म इंट्रोड्यूस किया था, what is that? Window dressing. Yes. So whenever there is overvaluation of asset, that will lead to what? Window dressing. So that's why these errors has to be identified by the auditor, though it is not depicted in trial balance. इसका इफेक्ट ट्रायल बैलेंस में नहीं हुआ तो भी ये सिचुएशन क्रिएट हो रहा है ना. सो विंडो ड्रेसिंग हो रहा है कंपनी में, सो दैट इज अगेन ए फ्रॉड और एन एरर व्हिच मे हैपन इंटेंशनली और नॉट. सो दैट हैज टू बी आइडेंटिफाइड बाय द ऑडिटर, क्योंकि आप रॉन्ग पिक्चर दिखा रहे हो आपका इन्वेस्टर्स को, क्रेडिटर्स को. सो इसको आइडेंटिफाई करना वेरी इंपॉर्टेंट है. ओके, सो होप दैट इज क्लियर. Then we had given one more name to this error of principle. When it is not detected in trial balance, we call it secret reserve. Yes, secret reserve. Non-self-revealing errors. है ना?
ये एरर्स खुद ब खुद सामने नहीं आ रहा है, वी कॉल इट एज नॉन सेल्फ रिवीलिंग एरर्स। ओके, सो ये दोनों एरर्स जब होता है, मतलब ये जो एरर होता है उससे इफेक्ट क्या होता है, एज यू सेड विंडो ड्रेसिंग या सीक्रेट रिजर्व होता है। ओके, सो होप दैट इज एरर ऑफ प्रिंसिपल इज क्लियर। नाउ क्लेरिकल एरर हम डिस्कस कर चुके हैं, अगेन आई विल रिपीट वंस अगेन, देयर आर फोर टाइप्स ऑफ क्लेरिकल एरर। स्टूडेंट्स ये सारे मैं आपको सिर्फ रिवाइंड करवा रही हूँ, है ना, क्योंकि प्रीवियस क्लास का उधर ही छोड़ देते हो, सो एक बार रिवाइंड कर देंगे तो बाद में आगे बढ़ेंगे, सो दैट यू विल बी इन ट्रैक। ओके, सो व्हाट इज क्लेरिकल एरर, देयर आर फोर टाइप्स ऑफ क्लेरिकल एरर। व्हाट इज क्लेरिकल एरर, द मिस्टेक्स डन व्हेन व्हाइल रिकॉर्डिंग द ट्रांजैक्शंस, है ना, प्रिंसिपल अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो कर रहे हैं बट क्या हो रहा है, रिकॉर्ड करते वक्त गड़बड़ कर। So these errors can be of four types we have discussed. One is error of omission, one more is error of commission, then there is compensating error and error of duplication, right? Four types. What is error of omission? Very simple, not recording the transaction which may be partial or complete. अभी क्या करते हैं, एक इफेक्ट ट्रांजैक्शन को देते हैं, दूसरा नहीं देते, वी कॉल इट एज पार्शियल। कंप्लीट ओमिशन मींस नॉट एट ऑल रिकॉर्डिंग द ट्रांजैक्शन। फॉर एग्जांपल 16 जुलाई को ट्रांजैक्शन हुआ है सेल्स का, बट उसको बुक में दिखाया ही नहीं है, तो दैट इज कंप्लीट ओमिशन, करेक्ट। व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ ट्रायल बैलेंस, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, पार्शियल है तो ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होता है, ऊपर नीचे होता है, बट कंप्लीट ओमिशन है तो ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट नहीं पड़ता है, बट देर विल बी एरर, राइट। सो अगेन मैंने बताया, ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट पड़े ना पड़े ऑडिटर तो आइडेंटिफाई करना है, बट जब ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट पड़ता है थोड़ा बहुत इजी होता है ऑडिटर को आइडेंटिफाई करना, व्हेन इट इज नॉट इफेक्टेड ऑन ट्रायल बैलेंस देन इट इज डिफिकल्ट फॉर द ऑडिटर टू आइडेंटिफाई। ओके, देन एरर ऑफ कमीशन हमने तीन टाइप का डिस्कस किया था, होप यू रिमेम्बर, मैथमेटिकल एरर, राइट, एरर वाइल एंटरिंग द अमाउंट, क्या करते हैं, है ना, तो कभी जीरोस मिस करते हैं या कभी ट्रांसपोज करते हैं, होप यू रिमेम्बर व्हाट इज ट्रांसपोजिंग बच्चों, व्हाट इज ट्रांसपोजिंग, कैन एनीवन ऑफ यू टेल मी एग्जांपल आई हैड गिवन फॉर ट्रांसपोजिंग, मैथमेटिकल एरर में, मैथमेटिकल एरर, हाँ, उसमें ट्रांसपोज करना क्या होता है, कैन एनीवन गिव मी द एग्जांपल ऑफ, मैम 159 का 195 कर देना। वेरी गुड, राइट, वी समटाइम्स व्हाट वी विल डू, वी राइट 159 एज 195, है ना, ये ह्यूमन एरर है, कभी गाय में लिख देते हैं, क्योंकि सिर्फ दो डिजिट का फर्क है, डिजिट तो सेम है लेकिन थोड़ा हमने ऊपर नीचे किया, दैट इज ट्रांसपोजिंग। सेम थिंग मे हैपन, आप कोई भी एरर, कोई भी नंबर ले लो, 675 कैन बी रिटन एज 657, है ना, होता है, कभी 58 कैन बी रिटन एज 85, दिस इज कॉल्ड एज ट्रांसपोजिंग। डियर स्टूडेंट्स, ट्रांसपोजिंग में ना एक एक क्या बोलते हैं, एक वे ऑफ आइडेंटिफिकेशन है, व्हेनेवर ट्रांसपोज हैपेंस ना, लिसन केयरफुली, इसका जो डिफरेंस रहता है ना दो अमाउंट का, समझो मैंने 58 को 85 लिखा, इसका जो डिफरेंस रहता है वो हमेशा डिविजिबल बाय 9 रहता है। ओके, डिविजिबल बाय 9 मतलब ऑडिटर कैन आइडेंटिफाई, फर्स्ट देखेगा कोई अमाउंट है क्या जो ऐसा एंड हो रहा है 58 या 85 में एंड हो रहा है, तो वो चेक करेगा, वो 85 हो सकता है क्या, 58 को 85 लिखा रहेगा क्या, तो क्या करेगा, वो डिफरेंस जो ट्रायल बैलेंस का डिफरेंस, टोटल का डिफरेंस है बच्चों, वो टोटल का डिफरेंस निकालेगा, समझो, वो टोटल का डिफरेंस इज डिविजिबल बाय 9, मींस इट इंडिकेट्स हिम देयर इज सम ट्रांसपोजिंग हैपेंड, होप यू अंडरस्टूड दैट। समझो लास्ट का ट्रायल बैलेंस का डेबिट का टोटल है 10,569 समथिंग, ओके, और क्रेडिट का टोटल है समझो 10,675 समथिंग, ओके, आई एम नॉट एग्जैक्टली राइटिंग, समझो ये दोनों का डिफरेंस का अमाउंट जो आता है, इफ दैट अमाउंट इज डिविजिबल बाय 9, मींस इससे क्या क्लियर हो जाएगा ऑडिटर को कि टोटल ट्रांसपोज हुआ है, कहीं ना कहीं कोई तो अमाउंट ट्रांसपोज हुआ है, टोटल ट्रांसपोज नहीं हुआ है, कोई ना कोई अमाउंट ट्रांसपोज हुआ है,
तो क्या करेगा, ट्रांसपोज कौन सा अमाउंट हो सकता है वैसे फिगर्स चेक करते जाएगा ट्रायल बैलेंस, क्योंकि जहां पे कोई अमाउंट है जो ऐसा जीरो से एंड होता है ये तो ट्रांसपोज होने का ये ही नहीं है, चांस ही नहीं है, लेकिन कोई ऐसा अमाउंट रहेगा जो 58 में एंड हो रहा है तो देर इज अ चांस ऑफ ट्रांसपोज। तो क्या करेगा, इसका डिफरेंस आइडेंटिफाई करेगा, डिफरेंस चेक करेगा इफ इट इज डिविजिबल बाय 9, देन वो क्या करेगा ऊपर कोई टोटल देखेगा जिसमें कोई अमाउंट देखेगा जिसमें ट्रांसपोज होने का चांसेस है। तो समझो कोई अमाउंट है विच इज एंडिंग विथ 58, सो व्हाट ही विल चेक, उसका वाउचर चेक करेगा ये हो सकता है इसका 85 होने का चांसेस है, क्यों, क्योंकि उसको टोटल से डिफरेंस मिला और द डिफरेंस इज डिविजिबल बाय 9। ओके, सो एनीवेज दिस इज वन वे ऑफ आइडेंटिफाइंग द एरर बाय द ऑडिटर व्हेनेवर एरर ऑफ ओमिशन हैज हैपेंड एंड दैट टू मैथमेटिकल एरर एंड इट इज आइडेंटिफाइड इन द ट्रायल बैलेंस, ट्रायल बैलेंस पे उसका इफेक्ट हो रहा है, तब ये एक वे है ऑडिटर को ये एरर को आइडेंटिफाई करने। ठीक है, तो मैथमेटिकल एरर डन, समझा, सो दिस एरर इज हैपनिंग व्हाइल एंटरिंग द अमाउंट एंड दिस एरर कैन बी आइडेंटिफाइड थ्रू ट्रायल बैलेंस, क्योंकि उसका इफेक्ट ट्रायल बैलेंस में दिखता है। कास्टिंग और टोटलिंग एरर, अगेन टोटल में गड़बड़ करना वो भी ट्रायल बैलेंस में दिख जाएगा, बिकॉज वेन एवर ही इज डूइंग द टोटल, एक साइड का टोटल में गड़बड़ किया रहेगा तो दूसरा ट्रायल बैलेंस में डेफिनेटली दिखेगा। ओके, देन पोस्टिंग एरर, posting error can be of three types, we have discussed posting to the wrong account, posting the wrong amount or posting to the wrong side. This may wrong account thoda difficult to identify karna kyunki ye trial balance mein effect nahi karta hai, baki dono effect karta hai, easy to identify. Okay, I'll move on little bit faster kyunki already bahut baar discuss kar chuke hain. Okay, what is compensating error, you are doing two errors here or two or more errors where one error or previous error is compensated by one more similar kind of error. मैंने आपको बताया था previously समझो आप 10,000 कोई amount कम लिखे थे, next time error करते वक्त you are not doing it again intentionally, next time करते वक्त by mistake 10,000 ज्यादा लिख लिया, क्या हो गया, पहले वाला error is compensated by one more error. But you cannot say ठीक है ना compensate हो गया छोड़ दो क्या फर्क पड़ता है, no, वहां पे अकाउंट अलग है यहाँ पे अकाउंट अलग है, उधर अननेसरी 10,000 कम डाला इधर अननेसरी 10,000 ज्यादा डाला, इसका इफेक्ट तो पड़ने वाला है ना, सो इसके लिए आइडेंटिफाइंग दिस एरर इज इम्पोर्टेंट बट डिफिकल्ट बिकॉज इसका ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट नहीं दिखता है ना। होप ऑल ऑफ यू फॉलोइंग, है ना, रिविजन कर रहे हो, सबको समझ में आ रहा है, घर पे भी उसको बात करते रहना है, देखो। ओके, सो एरर ऑफ ड्यूप्लीकेशन, नाउ लेट अस मूव ऑन, ट्रांजैक्शन इज रिकॉर्डेड ट्वाइस, ये हमने डिस्कस किया था ना, डुप्लीकेट मतलब क्या होता है, यू हैव वॉच्ड है ना मेनी मूवीज जिसमें एक डबल रोल रहता है, दैट इज डुप्लीकेट, एंटरिंग द सेम ट्रांजैक्शन अगेन ट्वाइस, ट्रांजैक्शन की बात हो रही है यहाँ पे, है ना, समझो आज कैश सेल्स हुआ था, कैश अकाउंट डेबिट टू सेल्स मैंने एक बार रिकॉर्ड कर दिया, शाम को क्या करती हूँ वापस एक बार रिकॉर्ड करती हूँ क्योंकि मैं भूल गई कि सुबह रिकॉर्ड किया था। सी, जब भी अकाउंटेंट रिकॉर्ड करता है ना स्टूडेंट्स, रिकॉर्ड करते वक्त वाउचर पे टिक मारता है या साइन करता है, व्हाट इट इंडिकेट्स कि इसका रिकॉर्ड हो गया बोल के, कभी समझो रिकॉर्ड वाउचर पे साइन नहीं किया तो क्या करेगा वो, वापस वही वाउचर को रिकॉर्ड करेगा, दैट इज एरर ऑफ डुप्लीकेशन। होप इट इज क्लियर, क्या करता है ऑडिटर वाउचर से, वाउचर मतलब बिल्स, फॉर एग्जाम्पल अभी एज ऑफ नाउ वाउचर मतलब बिल्स, बिल देखा या कैश मेमो देखा उसमें एंड अमाउंट, समझो देर इज अ कैश सेल्स, पैसा आया है बोल के, रिसिट है पैसा आया है बोल के, तो क्या करेगा रिकॉर्ड करेगा, किधर जर्नल में रिकॉर्ड करेगा, जर्नल में रिकॉर्ड करते उसको क्या करना रहता है स्टूडेंट्स, एक साइन करना रहता है, क्यों, क्योंकि इसका रिकॉर्ड हो गया बोल के, है ना, समझो बाय मिस्टेक वो साइन करना भूल गया अभी, ओके, और क्या कर क्या किया, एंट्री तो मारा है बट साइन करना भूल गया, तो सारे वाउचर का रिकॉर्ड करते करते जाएगा जाएगा और वापस यही वाउचर हाथ में आएगा,
तो देखेगा साइन तो नहीं है, मतलब क्या है, रिकॉर्ड नहीं हुआ है. सो अगेन ही विल रिकॉर्ड दैट. तो इससे कौन सा एरर हो रहा है? एरर ऑफ ड्यूप्लीकेशन. ओके, सो ट्रांजैक्शन इज रिकॉर्डेड ट्वाइस. सो इट कैन बी रिकॉर्डेड ट्वाइस और इट कैन बी पोस्टेड ट्वाइस, है ना. मैंने इधर दिया है रिकॉर्डिंग ही दो बार होना है, जरूरी नहीं. पोस्टिंग जर्नल से लेटर करते वक्त अब दो बार पोस्ट कर दिया, दैट इज एरर ऑफ डुप्लीकेशन. अगेन इसका ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट नहीं होता है, वेरी डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई. होप दैट इज क्लियर. सो एरर हमने पूरा वापिस एक बार रिपीट कर लिया. नाउ कमिंग टू फ्रॉड्स, राइट. What are frauds? We have already discussed when the mistakes are done intentionally. जानबूझ के जब mistake होता है, जो हमने already mistakes discuss किया ना, वही mistake when those mistakes are done intentionally, we call it as fraud. So fraud commit कौन करता है? It need not be employees. Some of the companies may commit, company मतलब entire management may involve in fraud. Entire governing team may involve in fraud. Right, so there are various levels of fraud which auditor may identify. Jab management khud involved rehta hai, it may be difficult for the auditor to identify. Kyun bolo? Kyunki sare record auditor ko kaun deta hai? Company ka record sare kaun deta hai? Khud management. Aur management khud fraud mein involved hai. Wo sare record jo diya hai wo correct hai kya malum? But auditor have to depend on those records. Of course, auditor बाहर वालों से confirmation लेता है, we call it as third party confirmation. But हमेशा वो वहाँ से identify होगा, कुछ guarantee नहीं. So whenever management is involved in fraud, ना students, it's very difficult for the auditor to identify. अभी आपके दिमाग में question आ सकता है, अच्छा तो auditor fraud को identify नहीं कर पाया, तो can we blame the auditor then? No. ओके, वी कैन नॉट ब्लेम ऑडिटर देन. क्यों? क्योंकि ऑडिटर अपना काम प्रॉपरली किया है. टू व्हाट एक्सटेंड पॉसिबल ही कैन चेक एवरीथिंग, उसके बावजूद फ्रॉड आइडेंटिफाई नहीं हुआ है, देन वी कैन नॉट ब्लेम द ऑडिटर फॉर दैट. ओके, दिस इज एक्चुअली वन ऑफ द लिमिटेशन ऑफ द ऑडिटिंग. जब हम आगे इनहेरेंट लिमिटेशंस बोल के हैं ऑडिटिंग में, जब वो डिस्कस करेंगे ये पॉइंट आएगा. ओके, वी विल डिस्कस अबाउट दैट. सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, समझो फ्रॉड में मैनेजमेंट खुद इन्वॉल्व है, देन ऑडिटर को आइडेंटिफाई करना डिफिकल्ट हो जाएगा. समझो देर आर माइनर फ्रॉड्स हैपनिंग एंड एम्प्लॉइज आर इन्वॉल्व, दैट टाइम ऑडिटर में इट इज इजी फॉर द ऑडिटर टू आइडेंटिफाई. ओके, सो फ्रॉड होपफुली समझ में आया. अभी हम क्या डिस्कस कर रहे थे? यस, टाइप्स ऑफ फ्रॉड आई थिंक वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड, एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड the first part of types of fraud, right? ये first part जो है manipulation and falsification of record, ये हमने already discuss किया है. Again, let us go through it once again and we will discuss that again. So what is manipulation and falsification of records and what is misappropriation? तीन type का fraud मैंने लिखा है इधर, है ना? Manipulation and falsification of records. Okay, misappropriation. Then third is steaming and leading. Steaming and leading के ऊपर बाद में आएंगे. First, manipulation and falsification of record means what? Records में manipulate करना, you know, है ना? हाँ, अभी कल परसों ऑडिटर आ रहे हैं, चलो ये रिसिट ऐड कर दो, इसमें ये रिसिट ऐड कर दो, चलो इसमें ये अमाउंट हमारा गड़बड़ है, इसमें कुछ तो कुछ डॉक्यूमेंट लेके आओ. दैट इज मैनिपुलेशन और फॉल्सिफिकेशन ऑफ रिकॉर्ड्स. रिकॉर्ड्स में जब गड़बड़ होता है, क्रिएट करते हैं, वी कॉल इट एज मैनिपुलेशन और फॉल्सिफिकेशन ऑफ रिकॉर्ड्स. व्हाट इज मिसअप्रोप्रिएशन? रिकॉर्ड्स में नहीं, पहले नहीं कर रहे, इधर क्या है, पहले घपला करते हैं. वो कैश का हो सकता है, गुड्स का हो सकता है, घपला पहले करते हैं, उसके बाद रिकॉर्ड में उसको डमी दिखाते हैं. दैट इज मिसअप्रोप्रिएशन. मिसअप्रोप्रिएशन कैन बी ऑफ कैश और कैन बी ऑफ गुड्स. होप आई एम क्लियर विद दीज टू टर्म्स डियर स्टूडेंट्स. मैनिपुलेशन मतलब ऑलरेडी सारे ट्रांजेक्शन हुआ है, ट्रांजेक्शन होने के बाद जब रिकॉर्ड में गड़बड़ करते हैं, उसको हम मैनिपुलेशन करते हैं बोलते हैं. मिसअप्रोप्रिएशन मतलब क्या? ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है बट हुआ है बोल के दिखाने का, या ट्रांजैक्शन होने से पहले जो गड़बड़ करते हैं ना, कैश रिलेटेड हो, गुड्स रिलेटेड हो, उसको हम मिसअप्रोप्रिएशन बोलते हैं. ओके,
then teaming and leading बाद में आएंगे, ठीक है. So manipulation and falsification of records, ये हमने last class discuss किया था. There can be three types of this. What are those? Omission of transaction, or recording dummy transaction, or manipulation of accounting forms. Right? ये तीन हैं जो ये टाइप का फ्रॉड में आता है. ओके, ओमिशन ऑफ ट्रांजैक्शंस, वी हैव डिस्कस्ड दिस समवेयर. वेयर वी हैव डिस्कस्ड ये स्टूडेंट्स, जब हम एरर ऑफ ओमिशन डिस्कस किया था, याद है सबको? ओके, मैनिपुलेशन और फॉल्सिफिकेशन ऑफ रिकॉर्ड्स. ओके, जस्ट गिव मी अ मिनट. Manipulation or falsification of records, and second is misappropriation. So you can see first part, it can be of three types, है ना. What is the first one? Omission of transaction. याद है हमने ये error में पढ़ा था. So वहाँ पे error है, non-intentionally हुआ था. When same error is done intentionally, we call it as fraud. Okay. So what is happening here? The accountant or the employee intentionally he is omitting some transactions, okay, and he is committing the fraud here. So intentionally jab omit karta hai kya hota hai, samjho cash account debit to sales ho gaya, he has not recorded that, matlab cash aaya hai book mein nahi dikhaya hai, to kya ho gaya, to cash to kahin na kahin rahega, uska account mein chala jayega. So that is omission of transaction, that is one kind of fraud which can happen. And second one is recording dummy transaction. Okay, what is that, Rahul? Omission of transaction. Transaction has occurred. What do you mean by transaction? Please be careful here. Transaction means what? You are an accounting student. You know what is a transaction? Whenever some expenses has been paid or some income has been received, we call it as transaction. है ना, वो कुछ भी हो, ट्रांजैक्शन, सेल्स हो सकता है, रेंट पेड हो सकता है, रेंट रिसीव्ड हो सकता है, सेल्स हो सकता है, एनीथिंग. सो ट्रांजैक्शन हैज हैपेंड, बट व्हेन सच ट्रांजैक्शन हैज नॉट बीन रिकॉर्डेड इन बुक्स ऑफ अकाउंट्स, वी कॉल इट एज ओमिशन ऑफ ट्रांजैक्शन. एंड व्हाई इट इज डन, व्हाट इज द इंटेंशन ऑफ एम्प्लॉय डूइंग दिस, he is doing intentionally so that whatever amount has been received he is not recording it there. Okay, iske piche do reason ho sakta hai. What are the two reason? One is samjho paisa aaya hai book mein nahi dikhaya, to wo paisa kya kar raha hai, apna pocket mein dal raha hai, that is one thing. Second thing ye ho sakta hai paisa pay kiya hai, say for example paisa pay kiya hai company ne, but that is not shown in the record. What is the reason behind this? For example, remember company ko kam profit dikhana rehta hai, maine aapko bataya tha. Okay, kam profit dikhana rehta hai ya zyada profit dikhana rehta hai. So jab paisa pay kiya hai, expense bol ke aapko dikhana tha, aapne wo expense nahi dikhaya, to kya hoga, aap automatically aapka profit badh jayega. Ha, so that is the intention of omitting the transaction. Hope that is clear. अभी यहाँ पे ओमिटी होना है, जरूरी नहीं है. द ट्रांजैक्शन मे बी रिकॉर्डेड विच हैज नॉट हैपेंड, दैट इज रिकॉर्डिंग डमी ट्रांजैक्शंस. ऊपर क्या हुआ, ट्रांजैक्शन हुआ है, रिकॉर्ड नहीं किया. अभी कैसा, ट्रांजैक्शन हुआ ही नहीं है, आप हुआ बोल के रिकॉर्ड कर रहे हैं. ओके, आई हैड गिवन यू यस्टरडे वन एग्जाम्पल, डू यू रिमेम्बर दैट? फॉर एग्जाम्पल सैलरी, मिस्टर एक्स को हमने सैलरी पे ही नहीं किया, लेकिन पे किया बोल के दिखा रहे हो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, तो इससे क्या होगा, एक्सपेंस बोल के दिखा दिया बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, और पैसा जा रहा है बोल के दिखाया, एक्चुअली कंपनी से पैसा सैलरी के लिए नहीं गया है, खुद एम्प्लॉय अपना पॉकेट में डाल दिया और रिकॉर्ड में दिख रहा है ना, प्रॉफिट कम हो रहा है क्योंकि आपने एक्सपेंस दिखा दिया, दैट इज रिकॉर्डिंग डमी ट्रांजेक्शन. होप दैट इज क्लियर. Okay, so either you omit the transaction or you you may record a dummy transaction. आपका क्या intention है उसके हिसाब से आप fraud कर रहे हो, ठीक है? Then manipulation of accounting policies. This is error of principle जो हमने discuss किया, है ना? But here this is happening intentionally. For example, depreciation charge करना है बोल के कौन बोला?
भगवान नहीं बोला है ना, कंपनी एक्ट बोल रहा है, कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से यू हैव टू प्रोवाइड डेप्रिसिएशन। समझो आपने डेप्रिसिएशन प्रोविजन प्रोवाइड नहीं किया तो दैट इज यू आर नॉट फॉलोइंग अकाउंटिंग प्रिंसिपल, एंड व्हेन यू आर डूइंग इट इंटेंशनली यू कॉल इट एज मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज विच इज वन काइंड ऑफ फ्रॉड। ओके, सो इसका इफेक्ट क्या होता है, मैंने आपको वापस में कनेक्शन दे रही हूँ, व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ दिस। आई टोल्ड यू से फॉर एग्जाम्पल आपने डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं किया, ओके तो क्या होता है, एसेट वैल्यू कम दिखेगा कि ज्यादा दिखेगा व्हेन यू आर नॉट चार्जिंग द डेप्रिसिएशन? एसेट वैल्यू ज्यादा दिखेगा, ज्यादा दिखेगा। एसेट वैल्यू ज्यादा दिखते ही हम ओवर वैल्यूएशन ऑफ एसेट बोलते हैं। ओवर वैल्यूएशन ऑफ एसेट इज एन एग्जांपल ऑफ विंडो ड्रेसिंग, है ना। हाँ, सो अभी समझा ये टाइप ऑफ फ्रॉड क्यों करते हैं, जस्ट टू डू द विंडो ड्रेसिंग। एंड विंडो ड्रेसिंग करते ही क्या होता है, इन्वेस्टर को आप अच्छा पिक्चर दिखा रहे हो, इन्वेस्टर और खुश हो जाएंगे, कंपनी यार चलो चलो और इन्वेस्ट करेंगे, सो दे विल फील वेरी हैप्पी, अच्छा कंपनी इज इन गुड पोजीशन, बट आप डमी पिक्चर दिखा रहे हो कंपनी का, है ना। सो दैट इज मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी। होप दैट इज क्लियर स्टूडेंट्स। ओके, देन सेकंड वन क्या बोला था हमने, मिस अप्रोप्रिएशन। आई विल कम टू दिस, ये यहाँ तक हमने लास्ट क्लास तक डिस्कस एक्चुअली कर चुके हैं। नाउ कमिंग टू मिस अप्रोप्रिएशन, व्हाट इज मिस अप्रोप्रिएशन? Misappropriation again of two types, misappropriation of cash received means गलत तरीके में यूज करना। misappropriation का हिंदी में बोलना है तो using it in a wrong way, गलत तरीके में यूज करना, किसको, either cash को या goods को। means employees क्या कर रहे हैं, company का employees cash को, company का cash को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने लिए और उसको बाद में रिकॉर्ड में दिखा रहा है, दैट इज मिसअप्रोप्रिएशन। क्या हो गया मैनिपुलेशन में, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड नहीं कर रहे, ट्रांजैक्शन ऑलरेडी हुआ है रिकॉर्ड नहीं कर रहे, या डमी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड कर रहे उसके बाद घपला कर रहे, इधर के साथ घपला करके उसको रिकॉर्ड में दिखाने का, दैट इज मिसअप्रोप्रिएशन। ओके, सो फर्स्ट लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ कैश। There are three types of cash received में जो misappropriation कर सकते हैं, what is it? Not recording cash received, recording dummy payments or fake expenses, cash balances, directly stealing from the cash, है ना। कंपनी में कैश रहता है, कैश पड़ा रहता है, कैश बॉक्स रहता है ना, वहां से ही चोरी करना, that is the third one। Okay, first one क्या है, Not recording cash received, मतलब पैसा आया है उसको आप रिकॉर्ड नहीं दिखा रहे हो, उसका रिकॉर्ड ही नहीं दिखा रहे हो, तो what is happening, why, see I have written here, may be committed in case of cash sales, sale of scrap या sale of assets etc। ये तीनों केस में क्या हो रहा है बच्चों, ये तीनों केस में पैसा आ रहा है कंपनी में, है ना, बट ये पैसा जो आया है ये रिकॉर्ड में नहीं जा रहा है, इट इज नॉट रिकॉर्डेड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स। तो रिकॉर्ड में नहीं गया तो कहाँ जा रहा है, देखो इधर, इट मे बी पॉकेटेड, है ना, एम्प्लॉय अपने पॉकेट में डाल दिया, तो पैसा आया रिकॉर्ड में नहीं दिख रहा है तो वो पॉकेट में गया, दैट इज मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ कैश थ्रू नॉट रिकॉर्डिंग इट। होप दैट इज क्लियर। ओके, अभी कभी सिर्फ पैसा जो आया उसको ही रिकॉर्ड ना किए बिना फ्रॉड करना ऐसे जरूरी नहीं है। देखो सेकेंड वन, रिकॉर्डिंग डमी पेमेंट्स, जैसे इधर डमी ट्रांजैक्शंस हमने किया था, इधर डमी ट्रांजैक्शंस मतलब इधर पेमेंट भी हो सकता है रिसीप्ट भी हो सकता है, लेकिन इधर कैसे सिर्फ पेमेंट्स, क्यों, क्योंकि पैसा गया बोल के ओके आप दिखा रहे हो, यू आर शोइंग दैट मनी हैज गॉन आउट। एक एग्जाम्पल मैंने उधर जो बताया वही एग्जाम्पल से ही, डमी वर्कर मे बी शोन ऑन द मस्टर, सैलरी मस्टर, है ना, सैलरी मस्टर में आपने लिखा टू मिस्टर एक्स ये मंथ का सैलरी पे किया हमने 50,000, एक्चुअली मिस्टर एक्स अपना एम्प्लॉय है ही नहीं और उसका सैलरी पेमेंट आपने दिखा दिया, दैट इज रिकॉर्डिंग डमी पेमेंट और फेक एक्सपेंस।
होप दैट इज क्लियर. सो पेमेंट दिखा दिया मतलब क्या कर रहे हैं, देखो आगे का स्टेटमेंट देखो. देयर वेजेस, ओके देयर वेजेस मे बी पॉकेटेड, मतलब उसको पैसा दिया बोल के आप दिखा रहे हो, लेकिन क्या किया पैसों से, आप अपना खुद का यूज के लिए वो पैसा यूज किया. ओके दैट इज रिकॉर्डिंग डमी पेमेंट, होप दैट इज क्लियर. देन थर्ड वन इज कैश बैलेंस, मतलब यहाँ पे रिकॉर्ड में कुछ गड़बड़ नहीं कर रहे, डायरेक्टली जो कैश वॉलेट रहता है ना कंपनी में, थोड़ा बहुत कैश रखते हैं उधर से डायरेक्टली चोरी कर देने का, दैट इज स्टोलन. सी कैश मे बी स्टोलन लाइंग इन द कैश बॉक्स, सो दैट इज, दीज आर थ्री काइंड्स ऑफ मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ कैश रिसीव. होप दैट इज क्लियर बच्चों. नाउ सेम थिंग कैन हैपन विद द गुड्स ऑल्सो. अभी कैश का बात हो गया ना, ऐसे ही गुड्स का होता है. देखो misappropriation of goods received, not recording the goods received and such goods may be misappropriated. मतलब समझो गोडाउन में गुड्स आया, ओके बैलेट बड़ा सा बैलेट आया, इमेजिन करो है ना, पिक्चर में सब दिखाते है ना, हाँ गोडाउन में गुड्स आ रहे हैं, लेकिन आप गोडाउन में उसको डाला ही नहीं, रिकॉर्ड में दिखाया ही नहीं, तो गुड्स किधर गया, गुड्स अपना खुद के लिए यूज किया. खुद के लिए यूज किया मतलब क्या, मैं किसी को उसको डबल प्राइस में बेच दिया, that is goods received but not recorded, okay, and that goods you are using for our personal use. Personal use kuch bhi ho sakta hai, okay. Second one, goods dispatched, matlab godown se aap dikha rahe ho ki humne Mr. X ko goods bhej diya, lekin Mr. X ki jagah apna ghar pe bhej diya, that is goods dispatched. Goods may be misappropriated out of goods dispatched. Samjho aaj truck mein 1000 यूनिट्स गया था, ओके वो कोई सेलर है या कोई कस्टमर है मिस्टर एक्स, उसने ऑर्डर किया था 950 यूनिट्स, लेकिन आपने कितना भेजा, 1000 यूनिट्स, और रास्ते में क्या किया, वो जो 50 यूनिट है ना अपना घर पे पहुंचा दिया, दैट इज गुड्स डिस्पैच्ड, मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स डिस्पैच्ड. तो गोडाउन से आप कितना गया बोल के दिखा रहे हो, 1000 यूनिट, और किसको गया बोल के दिखा रहे हो, मिस्टर एक्स कस्टमर को, लेकिन उसको पहुंचा कितना, 950 यूनिट्स, 50 यूनिट किधर पहुंचा, आपके घर पे, दैट इज गुड्स डिस्पैच्ड, ओके. या डायरेक्टली जो गोडाउन में पड़ा है उधर से स्टोलन गुड्स में भी स्टोलन आल्सो, चोरी कर लेना है ना गोडाउन से, दैट इज मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स, दैट इज लाइंग इन द गोडाउन, गुड्स में भी स्टोलन फ्रॉम एक्चुअल स्टॉक लाइंग इन द स्टोर, दैट इज misappropriation of goods, that is through stock in hand. Okay students, so यहाँ तक clear हो गया. Now last एक है teaming and lading. Just give me 2 minutes, I'll explain. Listen carefully. ये थोड़ा अलग type का fraud है, interesting है, सुनो. Okay क्या होता है, मैंने इधर ज्यादा नहीं लिखा है, तो तुम लोग सुनो तब समझोगे. This technique is used to business cash for personal use for some time. Okay. For example, samjho, listen here, you may have received cash from Mr. A, ₹1000. Kitna liya? Cash Mr. A se ₹1000 liya on 14th of July. Samjho, 14th of July ko apne Mr. A se cash liya. और आप मिस्टर ए के अकाउंट में ये रिकॉर्ड नहीं कर रहे हो, लिसन केयरफुली, ओके मिस्टर ए के अकाउंट में आप रिकॉर्ड नहीं कर रहे हो. अभी नेक्स्ट डे पे समझो 15th को आप मिस्टर बी से 1000 लिया, मतलब बिजनेस का ही है, अपने लिए नहीं ले रहे हो, बिजनेस का कैश. और आप अभी क्या करते हो, मिस्टर ए का बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ था बच्चों, ये जो मिस्टर बी से पैसा लिया ना उसको आप मिस्टर ए के अकाउंट में रिकॉर्ड कर दिया, ओके अभी किसका अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं हुआ है, मिस्टर बी के बुक में. नाउ समझो 16th जुलाई, आज आप मिस्टर सी से पैसा लिया, इट मे बी अगेन ₹10,000, उसमें क्या करोगे, ₹1000 का रिकॉर्ड किसके बुक में दिखाओगे, अभी मिस्टर बी के बुक में. हाँ सो अभी क्या कर रहे हो आप, ये जो 1000 है ना आप अपना यूज के लिए यूज कर रहे हो, करते ही जा रहे हो और डमी ट्रांजेक्शन दिखाते ही जा रहे हो, ओके किसका बुक में,
जो कस्टमर्स के बुक में, दिस इज कॉल्ड एज स्टीमिंग एंड लेडिंग. ये कब तक करते जाता है अकाउंटेंट, जब तक पकड़े नहीं जाता है. और 10,000 अपने लिए या 1,000 अपने लिए यूज करते जाएगा. ओके, दिस इज नोन एज स्टीमिंग एंड लेडिंग. कुछ समझा? Hope everyone understood what is steaming and leading. Again, it's very difficult to identify this fraud. क्यों? क्योंकि आप record तो दिखा रहे हो, लेकिन अलग day पे अलग book में record दिखा रहे हो. ये one minute. This is same as showing dummy transactions, which error हमने error में भी discuss किया था ये, right? Error of posting into the wrong account. Same way it is happening, but it is, here it is happening. Intentional, that is steaming and ready. हाँ, yes Sania, tell me fast. मैं एक बार और repeat कर दीजिए ना. Okay, see, first day आपने Mr. A से cash लिया 1,000. ये business का ही cash है, लेकिन आपने उसको record नहीं किया. Second day में आपने जब cash लिया, कोई दूसरा बंदे से cash लिया 1,000, वही amount है. तो आपने क्या किया, एक्चुअली मिस्टर बी के बुक में रिकॉर्ड करना था, लेकिन आपने रिकॉर्ड किया मिस्टर ए के बुक में. रिकॉर्ड तो हो गया, लेकिन जो मिस्टर ए का 1,000 है वो आप अपने पॉकेट में डाला है, उसका अभी तक रिकॉर्ड नहीं हुआ है. मिस्टर बी से जो पैसा लिया मिस्टर ए के अकाउंट में डाला. नेक्स्ट थर्ड डे पे मिस्टर सी से पैसा लिया, उसको मिस्टर बी के अकाउंट में डाला. मतलब 1,000 अभी तक रिकॉर्ड में कहीं पे भी नहीं आया, पॉकेट में है आपके वैसे का वैसे. मैं एक छोटा एग्जांपल दिया, जिसमें भी 1 lakh आल्सो, 1 crore आल्सो, 10 crore आल्सो. जस्ट इमेजिन ये 10 crore हो और ऐसे अपना पर्सनल यूज के लिए करते जाएगा, तो कितना बड़ा फ्रॉड हो जाएगा बिजनेस में, है ना. एंड अनटिल एंड अनलेस इट इज आइडेंटिफाइड, ही विल गो ऑन डूइंग दिस.